પોલીસ વાળા ડાંગર વાળા સાહેબ હવે પણ ધમકી આપી છે બહાર નીકળી

સાંભળવાનું છે એમના માટે આયા મારી આરોગ્ય કેન્દ્ર માં સાહેબ એવો આક્ષેપ લગાવ્યો છે એટલે હવે તમારે રજૂઆત કરવા સમાધાન કરવા રોકે તો કે સમાધાન મે કે સમાધાન કરી એમ કે দাদা સાહેબ તમારી અંદર રજૂઆત પોલીસ સ્ટેશનમાં ઘણી સમાધાન થઈ ગયું તમારે આફત કરી યાદ કરી કે સાહેબ હે હમગા ઉપદિત પરિહારી હોવા છતા અમે જમકાયા નદી પર આવે અમે હતા તમે આવો પોલીસ સ્ટેશનમાં પાવસ સે સમાધાન કરવાનો એક વાર એફઆઈર સમાધાન પોલીસ કરી શકે અચ્છા મહાત્મા દારિયા માલી 24 કલાક કસ્ટડીમાં રાખી શકે

चलता चलता नहीं नहीं चलेगी चलेगी संविधान हमारा हक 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 है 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 संविधान हमारा हकिस तो सारू आगे की क्या रणनीति कंडी ने यह नो धन સ્વાગત છે ધોળકામાં બે દિવસ પહેલા દેવી પૂજક સમાજ દ્વારા મુસ્લિમ સમાજના ત્રણ લોકો હુમલો કરવામાં આવ્યો હતો અને એના પછી આરોપીઓને જામીન પણ આપી દેવામાં આવ્યું અને આજે મુસ્લિમ સમાજના આગેવાનો જે અમદાવાદ અને અહિયાં ધોલકાના પણ લોકો અહિયાં ટાઉન પોલીસ સ્ટેશન ખાતે આવ્યા અને પીઆઈ સાહેબ રજૂઆત કરવા ગયા પણ પીઆઈ સાહેબે પહેલા તો મળવાની ના પાડી દીધી અને મુસ્લિમ સમાજના આગેવાનોને ધક્કા મારીને બાળ કરી દીધા પછી મુસ્લિમ સમાજના આગેવાનો દ્વારા અહીંયા પ્રોટેસ્ટ કરવામાં આવ્યો એના પછી પીઆઈ સાહેબે આ લોકોની માંગણીઓ સ્વીકાર કરી અને આરોપીઓ પર કડક કાર્યવાહી કરવાનો આશ્વાસન આપ્યું છે રહીત સૈયદ દોલકા બરાબર કઈ ના કઈ આપકો પોલીસ જો ઇન્ચાર્જ હે ઇન્સ્પેક્ટર હે ઉનોને ફીર સે બુલા કે સુના ઉસકે લિયે ક્યા કરો ઉસકે લિયે થોડા અચ્છા બી લગા હમકો જો વાપસ બુલા કે સુના और दुख ये बात का है कि बिना विरोध हमारी अर्जी नहीं ली सबसे बड़ा दुख ये बात का है हमने विरोध करा उसके बाद हमको अंदर एंट्री दिया है और रिस्पेक्टली बात की क्योंकि यहाँ के लोगों के हिसाब से मैं देखना चाहता हूँ कि जो यहाँ के लोकल लोग हैं वो लोग फरियाद लेके आते हैं काफी उनको तकलीफ पड़ती होगी यहाँ पुलिस प्रशासन से क्योंकि जो लोग इतने बड़े बड़े आगे हुआ विरोध पक्ष के नेताओं के साथ पुलिस इंस्पेक्टर ऐसी लैंग्वेज में बात करते हैं चलो वो थोड़ा निंदा था करा उसकी निंदा फिर उन्होंने उनकी भूल एक्सेप्ट की तो उसको मामले को हमारी जो अर्जी है जो हमारी अर्जी ले ली फिर भाई के पास हमारी अर्जी है कॉपी है सिक्का लगवा लिया हमने तो सारी चीजें ले ली है पुलिस ने अब आगे इसकी कार्रवाई क्या होती है हम वो देखना चाहते हम अम, हमने जो बोला है संविधान के हिसाब से और कायदे और कानून लॉ एंड ऑर्डर के हिसाब से इसके अंदर कम, जो कल में है बी के हिसाब से उसके अंदर ऐड होनी चाहिए और जो तीन चार लोगों के नाम पुलिस ने नहीं लिखे तो तात्कालिक जाकर जो हॉस्पिटल में एडमिट है अल्ताफ भाई उनसे मुलाकात लेकर उनकी जबानी से नाम नाम की बात करें नाम खोलना चाहिए और वो लोगों को पकड़ के उनको सजा मिलनी चाहिए और जेल के अंदर रखना चाहिए पुलिस को कि जो नवरात्रि का माहौल है दिवाली का माहौल आगे आ रहा है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पुलिस को एक्शन में आना चाहिए क्योंकि कुछ त्योहार हिंदुस्तान और भारत के अंदर कुछ त्योहार का माहौल चल रहा है तो पुलिस को दोनों समाज के त्योहारों का माहौल चल रहा है तो पुलिस को इसके ऊपर तात्कालिक एक एक्शन लेना चाहिए ऐसी छोड़ नहीं देना चाहिए जो भी लॉ एंड ऑर्डर ने तुमको चौबीस कलाक रखने का भी ताकत दिया है चौबीस कलाक के पहले जामीन तुम देते वो भी तुमको लॉ एंड ऑर्डर ने ताकत दी है तो ऐसे जो लुखा तत्व लोग हैं ऐसे लोगों को चौबीस कलाक रखने में पुलिस का क्या जाएगा ऑन कागज के ऊपर चौबीस कलाक रखने का संविधानिक कायदा है तो ऐसी तुमको रखना चाहिए था और जो हमारी अर्जी इतने विरोध करने के बाद इतना बोलने के बाद हमारी अर्जी ली है साधारण इंसान को थोड़ी यहाँ पे तकलीफ पड़ती होगी तो मैं आगे उच्च अधिकारियों से बात करने वाला हूँ कि ये जो हो रहा है धोलगा टाउन पुलिस स्टेशन के अंदर ये सरासर यहाँ की पब्लिक के लिए बहुत गलत है यहाँ की पब्लिक के लिए एक बोझ बन जा रहे पुलिस का काम है लोगों की सुरक्षा करना लोगों की सेवा करना लोगों के हक की बात करना तो यहाँ पर पुलिस प्रशासन अगर एक साइड सुनेगी दूसरी साइड नहीं सुनेगी तो ये बहुत शर्म की बात है पूरी गुजरात पुलिस को शर्म से झुकने वाला काम हो रहा है यहाँ पे दुर्गा पाउस टाउन के अंदर तो पुलिस के जो पुलिस इंस्पेक्टर साहब है उच्च अधिकारी से हम बात करेंगे कायदे सर उनकी इस पूछ पाछ परस होने की और इनकी तपास की प्रिया साहब की भी तपास होनी चाहिए कि हम लोगों से और यहाँ के विरोध पक्ष के नेताओं से ऐसी बात क्यों की मेरी बात इतनी है और यहाँ के स्थानीय लोगों को अभी पी आई साहब ने आश्वासन दिया है कि दो से तीन दिन में नवरात्रि बच जाएगी सब कायदे सर कार्रवाई तो अगर उसके पहले अगर कुछ होता है तो इसकी जिम्मेदारी पी आई साहब की होगी इधर थोड़ा बहुत कुछ जो है पुलिस स्टेशन में हल्ला बोल हुआ उसके बाद धरना दिया आप लोगों ने जो है डेलीगेशन के साथ मिलकर कहीं ना कहीं आपको सुना गया क्या कुछ कहोगे हमने फिर धरना दे के फिर साहब ने हमको टाइम दिया और हम डेलीगेशन मिले और हमारे कायदे की, की रूप में आता है वो कीजिए हमने रजुवात की और पी साहब ने सुनी है और पी एस आई, ना, पी आई, पी आई ने हमको हरा के जो आता होगा जो उसका रिपोर्ट आएगा मेडिकल जो भी उम्मीद की होगी कलम वो हम है और आगे की कार्यवाही हम जो कायदे के रूप में होगा वो करने तैयार है ढोलका में माहौल कैसा है जो दो चार दिन पहले झगड़ा हुआ था धोलका में तो क्या है कभी शांति है कोई हिंदू भी नहीं जाता मुस्लिम भी नहीं जाता माहौल बिगड़े लेकिन कायदे की रूप में जो होगा झगड़ा हुआ है उसका जो भी होता है वो कायदे के रूप में कुछ पुलिस एक्शन ले तो धोलका तो शांति है और जो विस्तार है घटना स्थल है वहाँ पर जो है आरोपियों की तरफ से परिवार को भी सताया जा रहा है आप तुम ये मांग रहे हैं कि पुलिस के तरफ से कि वहाँ पर कोई पॉइंट दिया जाए हमने वो भी मांग की है पी आई वो भी, भी पे रखा हुआ पे रखी दिया है जब से झगड़ा हुआ जब से वहाँ पे पॉइंट रखा हुआ है और पुलिस पेट्रोलिंग होती है हाँ पुलिस पेट्रोलिंग चालू ही होती है और जो पानी की वजह से झगड़ा हो रहा है पानी वहाँ से बह रहा है और उसके बाद जो है आवाम को दूसरे रास्ते से निकलना पड़ रहा है एक समाज को जल्द से जल्द आप लोग भी जनप्रतिनिधि आपकी भी ये जो है पहल होनी चाहिए कि जल्द से जल्द इस समस्या का समाधान लाए हमने हम सीधे नगर पालिका से आए हमने प्रमुख और सीओ को दोनों दो को रजुवात करके आए एक कम से कम डेढ़ महीने में ये समस्या दूर हो जाए उसकी हम बाहेदारी लेके ही आए यहाँ पे वो रास्ता साफ हो जाए गटर नहीं डाला रास्ता नया हो जाए और समस्या दूर हो वो लेके आए डेढ़ महीने में वो काम पूरा करने का बोला है डेमोक्रेटिक पार्टी था है, से कहीं कहीं ना गही आज, आज आपने जो माहौल देखा दोन का आपको दुख भी हुआ पहली बार ऐसा कुछ हुआ होगा कि क्या सीट मिली इससे और लोगों को क्या मैसेज देना चाहूंगा जी सबसे पहले तो बात यही है कि कोई भी फरियादी अगर पुलिस स्टेशन के अंदर आता है तो पुलिस वालों के सबसे पहले पीआई आई हो गए या कोई भी इंचार्ज हो गए पी हो गए उनके रिस्पेक्ट से बात करनी चाहिए और ये देखा गया इस मामले के अंदर के फरियादी को पुलिस की तरफ से कोई भी जाकर रिस्पॉन्स नहीं था फिर हम जैसे आगे वालों के पूरे अहमदाबाद से यहाँ पर आना पड़ा और यहाँ के भी कुछ सामाजिक लोग हमारे सब साथ में थे उसके बाद यहाँ पर आकर पी आई हम लोग मिले लेकिन पी का रिस्पॉन्स बराबर नहीं था उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर धरना दिया विरोध विरोध किया धरना दे विरोध करके उसके बाद जाकर पी आई साहब हमको सुनने के लिए तैयार हुए फिर जो भी हमारी रजुआत थी पी आई साहब को हमने करी बी एन एस के हिसाब से जो भी कलम है उमेरा करना है तो फैमिली का आक्षेप है कि पुलिस ने जिस तरह की एफ आई आर लेनी चाहिए थी ऐसी नहीं ली तो इस तरीके तो से एफ ली जावे तो जाएस के हिसाब से जो जो कलम उमेरा करना है वो तो कलम उमेरा किया जाना चाहिए और तो जैसे आरोपी जो आरोपी है उनको सख्त से सजा मिले यही हमारी मांग है